नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश गुप्ता। आशा करते हैं आप लोग स्वस्थ होंगे। आज के इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं जो गोल्ड स्टेट 2 की लोकेशन है, उस लोकेशन के पीछे कौन कौन सी सोसाइटीज़ आती हैं वो मैं आपको ड्रोन शूट से दिखाऊंगा। प्लस आज जो एग्जिस्टिंग रोड है जिससे हम आ रहे हैं, जो पहाड़ी को रास्ता क्रॉस करते हुए आता है, उस रास्ते पे कितना काम हो चुका है, कितना काम होना बाकी है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ आगे। बाय।